नए वीडियो में आपका स्वागत करते हैं। मैं हूं अरविंद सिंह राव और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आरजे अरविंद। आज एक ऐसे स्थान की यात्रा करने वाले हैं जहां कहते हैं तथा लोगों की आस्था है कि वहां परिक्रमा मात्र से खांसी रोग से मुक्ति मिल जाती है। तो उम्मीद है आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हमारे नए वीडियो और नए सफर को। आज हम एक नए सफर पर निकल चुके हैं। आज हम राजस्थान राज्य के सिरोही डिस्ट्रिक्ट के जाडोली कस्बे में जा रहे हैं, जहां स्थित है रेपड़ी माता का मंदिर, जिसे स्थानीय लोग दुखी माता भी कहते हैं। सारे दुख को हरने वाली दुखी माता। हम रेपड़ी माता के पवित्र स्थान पर पहुंच गए हैं। लोगों में आस्था है कि यहाँ आकर दर्शन मात्र से खांसी रोग से मुक्ति मिल जाती है। यहाँ की धारणा है कि कैसी भी खांसी हो, जैसे सूखी खांसी, गीली खांसी, काली खांसी हो, तो यहाँ आने से सभी खांसी रोग से मुक्ति मिल जाती है। लेकिन कुछ लोग इसे अंधविश्वास भी मानते हैं। लेकिन वो कहते हैं ना, मानो तो गंगा माँ हूँ, न मानो तो बहता पानी। जब खांसी का रोगी दवाइयाँ और अनेक प्रकार का उपचार लेकर थक जाता है, फिर भी उसे उस रोग में कोई फर्क नहीं पड़ता है, तब उसे आखिरी उम्मीद भगवान से ही होती है। सनातन धर्म में जब सब रास्ते बंद हो जाते हैं तो आखिरी रास्ता भगवान के चरणों में होता है। भगवान से ही उम्मीद होती है कि वे हमारे सारे कष्ट का निवारण करेंगे। उसी प्रकार लोगों की आस्था और विश्वास है कि रेपड़ी माता के दर्शन तथा परिक्रमा मात्र से सभी प्रकार की खांसी रोग से छुटकारा मिल जाता है। इस पवित्र स्थान पर खांसी के रोगी आते हैं तथा रेपड़ी माता के दर्शन करते हैं। उसके बाद मंदिर के पास में स्थित एक नीम के पेड़ पर धागा बांधते हैं तथा नीम के पेड़ की परिक्रमा लगाते हैं या नीम के जड़ के अंदर से निकलते हैं। आप देख रहे हैं नीम की जड़ से निकलता हुआ एक 10 वर्षीय बालक। रेपड़ी माता का मंदिर जाडोली कस्बे में तालाब के किनारे पर स्थित है। यहाँ पर प्रसाद के रूप में गुड़ चढ़ाया जाता है। रेपड़ी माता गौतम गोत्र के ब्राह्मणों की कुल देवी हैं। हमने यहाँ के पुजारी जी से बात की, तो आइए जानते हैं इस पवित्र स्थान के बारे में। पुजारी, इस दुखी माता मंदिर का पुजारी हूँ। यहाँ पे लोग दुखी माता के मंदिर में खांसी, जिसको खलखली या खांसी होती है, उस खांसी के लिए लोग दर्शन करने आते हैं। जब जो दर्शन करने आते हैं वो जोत, अगरबत्ती और गुड़ का प्रसाद लेके आते हैं। इधर मंदिर पे आने के बाद में जोत और अगरबत्ती करके और फिर नीचे एक नीम का पेड़ है, उधर जाके जो मूली साथ में लेके आके उस मूली को उधर बांधने का होता है। उसके बाद में जड़ में से अगर बच्चा निकलता है तो उसको निकाला जाता है। इस प्रकार की इसकी विधि है। हुआ है। ये कौन सी माता है? ये दुखी माता है। दुखी माता। इनका सही क्या नाम बता सकते हैं? दुखी माता है, खलखलिया माता को, दुखी माता को। अच्छा। और ये आप रेपड़ी, ये क्या बोल रहे थे? रेपड़ी माता है जो हमारे ब्राह्मणों में गौतम गोत्र की कुल देवी बताई जाती है। अच्छा, ब्राह्मणों में गौतम गोत्र की कुल देवी बताई जाती है। अच्छा, तो उस हिसाब से ये उनकी कुल देवी भी है। ठीक सर। और इनका मुख्य धाम कहाँ है? मतलब मुख्य स्थान के स्थान से देखने, रेपड़ी माता के नाम से जो मुख्य स्थान है वो सिद्धपुर में है। सिद्धपुर के पास में छापी गांव के पास में कोई गांव है, उसमें है। अच्छा। अगर किसी को खांसी हो और दवाइयाँ व उपचार लेने के बाद भी अगर ठीक नहीं हो रहा है, तो एक बार रेपड़ी माता के नाम की मन्नत ले सकते हैं। भगवान की अवधारणा के साथ साथ डॉक्टर का उपचार भी लेना चाहिए। वो कहते हैं ना, दवा व दुआ दोनों काम आती हैं। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बतावें। वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।